हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। आज हम आए हैं माइक्रोवेव चेक करने। तो दोस्तों ये एलजी का माइक्रोवेव है, इसमें हीटिंग प्रॉब्लम आ रही है, चल रहा है लेकिन हीटिंग नहीं कर रहा है। तो हम इसको चेक करते हैं। चेक करने के लिए हम लेंगे फ्लेम मीटर और इसको कंटिन्यूटी पे सेट कर लेंगे। कंटिन्यूटी पे सेट करेंगे। सबसे पहले हम चेक करेंगे इसका फ्यूज फेस टेबल कभी बन चुका है इसका, ठीक है, 5 से बना हुआ है। तो कंटिन्यूटी दिखा रहा है कैसा यूज होगा। ज़्यादातर हीटिंग प्रॉब्लम में जो प्रॉब्लम आती है तो वो इसी की आती है, मेन मॉडल की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा आती है। तो हम इसको निकाल लेते हैं, इसको चेक कर लेते हैं। इसको दोनों पॉइंट पर लगाते हैं, देखते हैं कंटिन्यूटी दिखा रहा है या नहीं। कंटिन्यूटी दिखा रहा है मतलब ये सही है, बॉडी नहीं दिखा रहा। अक्सर ज़्यादातर ये होता है कि ये दिखाता सही है लेकिन होता खराब है। बाकी हमने सभी चीज़ें देख ली, सब चीज़ सही दिखाएंगे, लेकिन फिर भी इसको हम एक बार मैनुअल चेंज करके देख लेते हैं। मैनुअल ही ज़्यादातर खराब होता है, तो हम इसको खोल लेते हैं। इसको चेंज करके देखेंगे कि ये वर्क कर रहा है या नहीं। चलिए तो हम इसको खोल लेते हैं।